2 बज गल। खूब सब खाना खाई। चूड़ा भूज के रख भैनी। आंवला ह पीस भैनी। अब जाते घी डालब, भूजब और आंवला के लड्डू बनाए। हरे राम राम करिया तो खा लगा पीसत पीसत सीढ़ी पे पीस के ले आओ। जितना खाना उतना कचुम्बर निकल जाला। जितना खाना उतना हालत खराब होला। भात बना के रखनी है घर में, कहीं सब खाई थे। फोन आ गई, चल गल खेते। खेते में अभी काम कुछ लग गई लौरी काट पाट कहल जाला। हेंगा उंगा चलावे के हमारे कहल जाला। बिया छिटा गल काम का करे के बाद हेंगा आवे के बाद गई ना थक गई। अब चलिए के घी डाले। आ गई आ गई। अब एक बना के खाना दे खाए सबके। काम बहुत करे खाई। घी हो अब तारा कनवा चिके तो कैसा लग रहा हूँ मम्मी, कैसा लग रहा हूँ करे कनवा चिके तो इना बहरे दुआरे पे नोरे पे धो ले। घी पड़ गई। अभी के भूजब और बाद से है सब मेजन हो मटेरियल है। सब मटेरियल 100 रुपया के मंगैनी हो। लौंग, इलायची, बादाम, काजू थोड़ा थोड़ा सब मंगैनी हो। इलायची बाबन घर में रहल, हमको याद ना पड़ल, फिर इलायची मंगैनी हो। थोड़ा थोड़ा सब डालम तो बाद से लड्डू बनाए। चूरवा में हरा तो डब्बा में भर दे। भूख ही लगल बा, को बात सब खाना खाई। तो दोस्त गैस पे बुता गल ये भभके लगता। तो इलायची के तड़का मार देनी पहले। हरी लवंग आ मरीच भूज के पीस लेने है। खड़का खड़का बीन के निकाले बबे। आ है काजू है, काजू कूट के डाल दे। चीनी डालम। तो दोस्तों हमार बन के लड्डू तैयार हो गए। लड्डू बन के तैयार हो गया। चाहे तो ऐसे खा सकता नहीं। अबा गड़ी के गुरादा एक अब लपेटम। थोड़ा उनमें डालनी हो और लपेटम लड्डू बनावे खातिर के नावा में लगल टपकता। पूरा दिन बीत गल आज यही कुल में। चूड़ा भूजो, खाना बनाओ, लड्डू बनाओ, इथी बनाओ, पेड़ा बनाओ। पेड़ा ना बना लिया, मतलब ऐसे मजाक कर लिए। तो चूड़ा भुजाएगा तो आइए आप लोग खा ली। सही से मोबाइल बने रुक कब मोबाइल बने। भूख लगल बा। अभी देखा कब मरद हमारे खेते से आवे ना, कब खाना खाई। चावल बना के गोरस चावल वो ठंडा हो गई। चल गए ना खेते। अभी बनावे के हो गल थोड़ा सा अलग बाकी बा। सीरा तनी जब जा चिमनिया पड़ल बना तो छोड़ा तरह सीरा थोड़ा सूख जाऊगी। तो हमारा वीडियो कैसा लगल आप लोग कमेंट में बताए दोस्तों। काहे कि हम उतना अच्छा नहीं बनैले बाड़ी, लेकिन आप लोग कमेंट करके बताए कैसन बनौले बाड़ी और कैसन हमारे वीडियो लगेला। आप लोग बताए कमेंट करके हमारे वीडियो अच्छा लगेला ना। आप लोग सपोर्ट तो करते ही ना बड़ी। सपोर्ट करी हमारों के आगे से आगे बढ़ाई। लाइक करी, सब्सक्राइब करी, शेयर करी आप लोग। तो फिर मिलब नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।